हैं? हाँ तो भाई क्या फर्क पड़ता है। प्ले टू ऑल। हमसा इधर ही है। अच्छा बात सुन, लाइटर ले क्या? चल आए, लाइटर लेके जाएंगे अब। स्पॉन आ जा। है मेरे पास है। हाँ स्पॉन पे आप लेके जाना लाइटर। अब नहीं छोड़ना हम ले जाते को। अरे झूठ बोल रहा है, कल 3 थी लाइटर तेरे पास। नहीं किधर गए हैं वो? काम करे तू कितना भाई झूठा किस्म का बंदा है कसम से नीच। अबे मैं दूंगा ना, ये मैं दे दूंगा। रिपेयर टोकन दूंगा मैं, आ जाएगा। ऐसा देखो, रुको रुको रुको। हाँ चल ठीक है, कोई नहीं, आ जा। नीच। यानी कितना इजी है ना भाई, यानी कितना इजी है भाई, है ना? यानी बहुत इजी है ना भाई, यानी और क्या भाई। बहुत इजी है यानी, चार संभालना। आ जा, रिपेयर टोकन 5 है और रिपेयर टोकन। चलो अरे शिट नो।